हेलो बच्चों, हाउ आर यू ऑल। आई होप आप सब घर पर सेफ हैं और खूब मस्ती कर रहे हैं। सो नाउ आज हम कौन सा लेटर पढ़ेंगे? ई। आप सबको पता है ना, दिस इज कैपिटल ई। नाउ स्मॉल ई कैसा होता है? दिस वन इज स्मॉल ई। इसे हम बोलते हैं स्मॉल ई। कैपिटल ई एंड स्मॉल ई। कैपिटल ई तो आपको पढ़ना आता है, लिखना आता है, and this is small e. Now, what is the sound of e? What does e says? So, e says a. E says a. See, e का साउंड a भी होता है और e का साउंड e भी होता है। ओके, कुछ चीजें हैं जो a से स्टार्ट होती हैं और कभी e के आगे e भी बोलते हैं हम। ओके, बट अभी हम कौन सा साउंड याद रखेंगे? a. ई के लिए हम कौन सा साउंड याद रखेंगे? ए। ओके, ए। ई सेज ए। ई सेज ए। स्पीक विथ मी। ई सेज ए। इट्स नॉट ए, इट्स ए। ए। ए नहीं बोलना है। ए का साउंड होता है ए। ए सेज ए एंड ई ए। ई सेज ए। ओके, नाउ पिक्चर्स देखेंगे हम कुछ जिनका बिगिनिंग साउंड ए है। ओके, नाउ दिस इज ई। ई सेज एलिवेटर। व्हाट इज दिस? एलिवेटर। ए। ए एलिवेटर। नेक्स्ट वन, ई सेज ए। ए। ए एलिफेंट। ए। ए एलिफेंट। E says a. A empty. Empty. Empty means खाली। ओके, ये कप नहीं है, कप नहीं देखना है आपको, कप खाली है। इट मीन्स empty कप है, खाली कप है। So E empty. Then E says a. A egg. A egg. E says a. A envelope. A envelope. E says a. A elbow. Elbow means आपके हाथ की जो कोहनी होती है उसको हम बोलते हैं elbow. A elbow. E says a. E says a. A elf. A elf. So, आपको समझ में आया साउंड ई का? इट्स नॉट ए, इट्स ए। जो ए बोलते हैं ना वो है एलिवेटर, एलिफेंट, एम्प्टी, एग, एनवेलप, एल्बो, एल्फ। ओके, और कुछ साउंड्स, कुछ वर्ड्स होते हैं जो ई साउंड के भी होते हैं, ठीक है, बट हमको ई नहीं बोलना है। लाइक इंजन। इंजन जो होता है उसका भी साउंड ई से स्टार्ट होता है। ई लेटर ही है उसका, जो फर्स्ट लेटर है, बट उसका साउंड होता है इंजन, राइट। बट अभी हम ए साउंड, जो ए है उसको याद रखेंगे। ई सेज ए। ई सेज ए। ओके, आप घर पर प्रैक्टिस करना ये साउंड्स की अच्छे से। ए सेज ए। बी सेज ब। C says ka. D says da. E says a. Okay, bye bye.